जंगल का ये पक्षी जिसकी आवाज एकदम भूत की आवाज से मिलती है, जिसको सुनकर आप डर भी सकते हैं। हम आपको इसकी आवाज सुनाएंगे, देखिए सुनिए और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट जरूर करें तथा वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलो हम इसकी आवाज सुनाते हैं, तो सुनिए।